Look at you. No, look you have to look at. Like if you want, you can look at me middle. ठीक है. मेरा लुक क्या है इस कैमरा में? Any of them. Any of them. Okay. प्रियंका यहाँ से कुछ खुश पुश बता देना हमें कुछ बोलना हो तो रोलिंग ओके सो सबसे पहले तो यू नो हम एक्स करना चाहेंगे आप दोनों को फॉर रिजेक्ट थैंक यू इफ यू कैन टेल अस समथिंग अबाउट व्हाट इज इट अबाउट सो रिजेक्ट्स प्रीटी मच अ बंच ऑफ किड्स इन हाई स्कूल हु आर समवेयर कंसीडर्ड मिसफिट्स amongst their batchmates, amongst their families. Families. And it's pretty much how they kind of find each other and how they let their passions flow together. And then they create this band called the Rejects, in which I guess they sort of let out their angst and they try to perform and sing and that's pretty much it. So it's a bunch of people that come together to showcase their talent, showcase their passion. Try to make a change. Mm. Yeah. Okay, so talking about this series, it's all about music, you know? Yeah. It's about music. So how much do you both love music? I think music is quite an integral part for most of us in our lives. And so there's this character called Parno Mitra, played by Riddhi. And she has a knack of playing the most awkward music. We even enjoy that at times. And yeah, I mean, on set, what did we listen to most? So for me personally, music is a major part of my life. And for me, we have such wide range of different genres of music in Rejects that I think everybody can relate to. So we have Tika Hena, which is slightly a more acoustic, laid back. We have Abhika Huya, yeah. Which is in the more rock genre, a bit more hard rock. We have Dopamine, we have, what's your song? QQE. So we have a wide range of music, and I think that music itself has a very universal appeal. And somewhere, I think everybody would be able to relate to it. For me, I truly enjoyed every bit of it. So me and Kiara actually were the lead singers. Lead singers, yeah. And then we have Maddie, played by Ayush, who is he handles the DJ console, and Sehmat, the lyricist. Harry being the manager, the jugadu behind the whole setup. Yeah. So it was one hell of an experience. But I hope once the audience sees it. As you said, ki, you know, you both are playing the lead singer. Kitne achhe singer hai dono. Theek thaak hai. But I think we've been very lucky ki hame hamari awaaz ke matlab singers mile. We were very lucky and thanks to Sneha for that. I mean, I'm an okay singer. I've been part of the choir in the school, but that's like, you know, singing hymns and all those things, but nothing professionally. Okay. Yeah. And the good thing is that whoever he sings very whatever you know playback singers they got on board for us, they're like she said, their voice suits us. Yeah. So it does not sound like it's someone much older than me or much older than her. Someone so else it singing it, for it, us. It synced in very well for us. Yeah. If you can tell us about your character you're playing. So mera character, I play Kiara Tiwari, and so her story is that she used to be an overweight kid, and then my parents groomed me for him, and they sent me to this world school in Singapore, where I have to basically, you know, impress him, and you know, but the exact opposite happens. I hate him because I had to lose weight. My mom makes me go on this diet and stuff, and I basically have to lose weight to impress him. So I hated him, and I try to harm him in a lot of ways, but then I find that he's a really nice person, and he's not what I thought he was. So yeah, then we become friends and we start this little band of ours. Yeah. So what is the biggest advantage of working, you know, in multi, like
लाइक मल्टी जब कास्ट होती है तो व्हाट्स द बिगेस्ट एडवांटेज अकॉर्डिंग टू यू जब आप वर्क करते हैं मल्टी स्टार कोई सीरीज या फिल्म? सी usually when you have, you know, multiple cast, it becomes an issue of everybody wants the spotlight. And everybody wants to showcase what they feel, you know, should be out there. But overall, the characters, we all got along so well, whether it's Parno, Manny, Harry, Misha, that was never there. We all had an input, and I think that binded very well together. Yeah. So and as far as Kubra and Sumit is concerned, they were like back pillars for us. They led us through the way. They guided us. They you know, somewhat you know, tweaked and sort of gave us any input that they can to sort of enhance the performances. Mm-hmm. But that's about it. बिसाइड्स दिस, यू नो, हमने काफ़ी स्कूल्स एंड कॉलेजेस की फिल्में भी देखी है, सीरीज भी देखी है, जहाँ भी यू नो वो लाइक करण जौहर की अगर स्टूडेंट ऑफ द ईयर की बात yeah. है, तो वो टिपिकल स्कूल, तो वैसा ही कुछ स्कूल लाइफ आप लोगों का भी देखने मिलने वाला है इस सीरीज में? या आई थिंक लॉट ऑफ पीपल हैव ड्रॉन कंपैरिजन बिटवीन रिजेक्ट्स एंड स्टूडेंट ऑफ द ईयर, बट That's not true. I mean, हमें काफ़ी कमेंट्स आए, ये तो स्टूडेंट ऑफ द ईयर का कॉपी है. आई एम लाइक, हाउ कैन यू, यू नो, मेक अ जजमेंट लाइक दैट विद जस्ट अ वन मिनट ट्रेलर? बट इट्स नथिंग लाइक दैट. इट्स आई थिंक इट्स मोर सीरियस, इट्स गॉट मोर डेप्थ, एंड आई मीन आई डोंट वांट टू रिवील मच. विद स्टूडेंट ऑफ द ईयर टू, आई थिंक विद स्टूडेंट ऑफ द ईयर एंड स्टूडेंट ऑफ द ईयर टू, आई थिंक Dharma or you know Karan Johar himself, he has a very grand way of, you know, putting things forward in somewhat greater than life scenarios. As a matter of fact, the school itself, for rejects, although we have this grand scale of you know, this is Jefferson World School, it's a high elite school and all that, but the issues within the school that I think Goldie sir tackles, yeah, it's very real, it's issues. But it's very realistic. It's issues, yeah, that youth encounter, some barriers to social inclusion that they have, yeah, where they feel they're unfit, whether it's you know, you know, gender fluidity, or it's you know, parental problems. So I think it gives a more realistic touch to it, yeah, and it will also appeal to the wide range of audience within that age category. A lot of serious issues have been touched upon. We are talking about depression, we're talking about fat shaming, disturbed families. So yeah. Okay, how much did you enjoy shooting for this series? It was super hectic, but it was a lot of fun. मतलब 2 महीना एक दूसरे की शक्ल देखना, एक साथ सब रह रहे थे, इट वॉज अ लॉट ऑफ फन. आई थिंक वन ऑफ द बिगेस्ट चैलेंज फॉर अस वॉज द हीट, वॉज वेरी ह्यूमिड, बट देयर वर डेज व्हेन वी वर शूटिंग इनडोर. सो So I actually ended up going I ended up coming on set very late. I ended up going a week late. I was supposed to start on a Wednesday. I ended up getting on set the next week on Tuesday. So I fell behind schedule. I had 55 days of shoot non-stop. I had no day off. पर गोली सर के साथ काम करने में मतलब बहुत मज़ा आता है. वो आई थिंक कहीं ना कहीं उनके अंदर एक बच्चा है, एक हैज यूथ स्टिल इनसाइड हिम, एंड वो बाहर आ जाता है. तो दैट आल्सो हेल्प्स अस अंडरस्टैंड आवर कैरेक्टर बेटर. आई मीन जब भी वो कोई इनपुट देते हैं तुम्हारी सीन के बारे में, तुम्हारी एक्टिंग के बारे में, वो ये नहीं कहते कि तुम ये करना चाहिए. वो ये कहते हैं कि अगर आरएफ सिचुएशन में होता तो वो ऐसा करता. And that also helps the actor because he does not get defensive ke aap aise kaise bol sakte ho, because he knows Arav better and he knows Kiara better, yeah. So he'd be like, Kiara would do this in this situation, which helps you sort of understand, okay, where is his inka standpoint kya hai abhi is situation ko leke. So we enjoyed thoroughly. I know that we had like 5 a.m. shifts, and at 1 a.m. we would still be chit-chatting with Goldie sir, and he's like, I think it's time we should sleep, and tomorrow it shoots 5 a.m. and we're like, we're all sleep deprived, but there's so much to talk about, there's so much to, yeah. You know, this is once in a lifetime opportunity, and every second of it, like, why should I sleep? I should be feeling this. So it was great. It was something that will be a memorable experience lifetime. Yeah. Okay.
कोई अच्छा दोस्त बन गया है अब आप लोग में या फिर सारे के सारे अच्छे हैं, कोई बेस्ट है, बेस्ट फ्रेंड टाइप? इसकी तो बेस्ट फ्रेंड मैं हूं, आई डोंट नो अबाउट माय बेस्ट हेटेड, हम वी हेटेड ईच अदर इन द बिगनिंग, नॉट हेटेड बट वी डिडंट लाइक ईच अदर मच, बट या विद टाइम वी बिकम फ्रेंड्स एंड या एवरीवनस फ्रेंड्स एंड या आई मीन आई रियली मिस्ड एवरीवन व्हेन वी गॉट बैक टू बॉम्बे, आई वाज लाइक इनकी शक्लें नहीं दिख रही, कुछ अलग लग रहा है। आई थिंक जब आप किसी के साथ दो महीने या ढाई महीने रहते हो तो यूजुअली हम लोग एक जजमेंट पास करते हैं किसी को एक दिन जाने के बाद या एक महीने जाने के बाद। जब आप ढाई महीने किसी या दो महीने किसी के साथ रहते हो तो यू अंडरस्टैंड द रूट्स ऑफ दैट पर्सन इन अ वे और अनदर, यू अंडरस्टैंड व्हाट दे आर मेड ऑफ एंड आई थिंक दैट नो पर्सन इज बैड एंड गेटिंग एन अपॉर्चुनिटी टू अंडरस्टैंड एवरीवन सो थोरली एंड आई थिंक एंड स्पेशली लाइक शी सेड हम दोनों की पहले बनती नहीं थी, बहुत ही नेगेटिव वाइब था, बट गोली सर केम आई इज लाइक यू नो व्हाट यू गाइस हैव टू वर्क, केमिस्ट्री आनी चाहिए स्कूल पे, देन हम एक दूसरे को जानने लगे एंड दैट्स व्हेन थिंग्स स्टार्ट फ्लोइंग अ बिट बेटर टुगेदर। शी थॉट आई वाज अ फॉब, आई थॉट शी वाज अ समबडी विद अ ईगो अप हर नोज, बट इट वाज नथिंग लाइक दैट, सो आई एम ग्लैड वी गॉट टू नो ईच अदर। ओके, सो बिसाइड्स दिस एनी अपकमिंग प्रोजेक्ट? Currently, I want to just go on a visit home. I haven't been home for the past 1 year, Canada. तो मुझे एक बार फैमिली से मिलना है, मुझे एक बार अपने भाई बहन से मिलना है, उसके बाद अगर कुछ आता है सामने तो फिर। Yeah, I have just few ads lined up for me, but then other than that, yeah, अभी थोड़ा घर जाना है, मिलना है सबसे। Yeah. कुछ बोलना चाहेंगे? When is it going to be your? I think we've said that enough. 25th of July on Z5. Please do watch Rejects. We will be releasing 2 episodes per week, so you don't binge watch, and you look forward to what's going to be happening next. I think it's a very intriguing show, and we've given it all our heart. We've tried to be as close as to the characters to the characters that we can possibly be. And we truly enjoyed it, and I think the audience will enjoy it as well. It's just a matter of subscribing and watching the first 2 episodes, and from there on, I think it will be very easy. Thank you so much. Thank you. No problem. Thank you. So, let's do the rejects. क्यों हो रहा? थैंक यू। सेंटर में ऐसे देखते रहे सब में। ओके, सो फर्स्टली गाइस कांग्रेचुलेशंस फॉर रिजेक्ट्स एंड टेल अस वन स्पेशल थिंग अबाउट रिजेक्ट्स, क्या स्पेशल लगा इस सीरीज में दैट यू डिसाइडेड टू डू इट? समथिंग दैट आई पर्सनली आई रियली लाइक द कैरेक्टर पॉइंट ऑफ व्यू दैट आई क्रिएटेड।
there's a lot of layers to her, and she might seem like a quintessential mean girl, but throughout the episodes you'd realize that there's a lot more to her than just being a mean girl. Yeah. और मेरा जो कैरेक्टर है हैरी, जो कि दिखने में काफ़ी इनोसेंट है, बट जो मस्ती है और उसका नॉटीपन है, वो सब ऑडियंस को काफ़ी अच्छा लगेगा, जो कि मुझे अपना जब मैं स्क्रिप्ट पढ़ रहे थे तो वो चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी. एंड देन मैं रियल में ऐसा नहीं हूँ, काफ़ी इनोसेंट हूँ, बट जो मेरा कैरेक्टर है काफ़ी नॉटी है. या ओके, मेरा कैरेक्टर, शी इज़ अ वेरी पॉपुलर गर्ल. All the girls want to be her and all the guys want to date her. She's one of the most popular girls in school. I loved playing partner with her, to be honest. And throughout the episodes you realize that, you know, she has a lot of problems towards her, and that she has a wall around her, and that's why she's mean, as I said. And and I think the writers have written the character very, very well. And yeah, she's, I can't say more about her, but there's a problem, and there's a reason why, after being so popular and after being so famous in her school, she still ends up feeling like a reject. And at first she was a hater of the gang, you know, and over the episodes you'd realize that how she overcame that hatred and how she became friends with those people. So yeah, for that you'll need to watch it. Yeah. और हैरी का कैरेक्टर है, दिखने में काफ़ी इनोसेंट है जैसा मैंने पहले भी बताया, बट जो अंदर से उसका नॉटीपन है और उसकी मस्ती है, वो काफ़ी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आने वाली है. एंड उसका ये है कि वो काफ़ी फेल भी हो चुका है, जिसकी वजह से उसको रिजेक्टेड है. दैट्स व्हाई ऑडियंस विल लव द हैरी कैरेक्टर. या I absolutely love music, and I'm a big fan of 90s Bollywood music. Everyone knows that on set. Whenever I got my hair and makeup done, I'm like, listen guys, Bobby Deol or Uday Chopra or anyone else, you know, people used to get fried, especially the makeup artists here, so they're like, oh, Riddhi, no, not you, not your songs, no, put your earphones on. But I love 90s, and we had a lot of rap, we had a lot of pop in our web series, and I absolutely love all 10 of them, so they were really lovely. तो जब हमने सॉन्ग सुने तो सुनते सार ही ऐसा लगा कि कुछ अलग है, डिफरेंट है. आई मीन सब सॉन्ग्स ही काफ़ी अच्छे हैं, लाइक डिफरेंट लेवल है, मतलब ये तो हिट है ही है सॉन्ग्स इसके. Especially the title track, it's you'd listen to it and you'd be like, oh, nice tune, you know. Yeah. Okay, सबसे ज़्यादा मस्ती कौन है क्वेश्चन अच्छा है. सबसे ज़्यादा आई थिंक ऑन कैमरा तो मैं हूँ, ऑफ कैमरा आई थिंक मैं हूँ फॉर श्योर. या एक सीन में मैं हंसा था, जब हमारा एक सीन था जो क्लब में शूट हुआ था, तो उसमें हम पहले ही लेट हो रहे थे और मैं बीच में हंस पड़ा था किसी वजह से, तो आई थिंक मैं कंट्रोल कर लेता हूँ, बट उस दिन नहीं हो पाया था. तो गोल्डी सर हैज बीन सच अ लवली डायरेक्टर. ओह माय गॉड, लाइक ऑल ऑफ अस वर न्यू कमर्स टू दिस, यू नो, मी एस्पेशली. I've always been modeling. I've never spoken in front of the camera. I've never had that experience of, yeah, I've done ads in which I had non-speaking roles, you know. It was my first time actually speaking, and I was not comfortable with that. I was never comfortable with that. But then the way how Goldie Sir actually molded us and helped us, it was very, very nice, and he actually was a big hero for us. Yeah. So Goldie sir काफ़ी मतलब help की हैं हमारी. या इट्स जो scenes अच्छे से एकदम explain करते हैं ना, उससे मतलब scene काफ़ी और अच्छा हो जाते हैं. Like जब भी हमें difficulty आती है कोई scene में, तो Goldie sir आके अच्छे से explain कर देते हैं, तो वो मतलब
काफ़ी अच्छा है और या एक्टिंग में काफ़ी इम्प्रूव होता है जो डेफिनेटली इट विल हेल्प इन द फ्यूचर ऑन द 60th डे ऑन द 55th डे द लास्ट डे ही इज लाइक द सेकंड डायरेक्टर आफ्टर मी ही इज गोइंग टू टेक द बेनिफिट ऑफ व्हाट आई हैव टॉट यू यू नो या एक्चुअली मैं अभी कर रहा हूँ सेकेंड ईयर में हूँ मैं BMS कर रहा हूँ तो आई एम ए स्टूडेंट इन ऑल्सो मेरा कंप्लीट हो गया अभी रिसेंटली फॉर मी टू बी ऑनेस्ट नॉट एट ऑल आई वॉज एक्चुअली प्लेइंग अ कैरेक्टर इन स्कूल आई वॉज बुलीड नेक्स्ट लेवल आई वॉज नॉट अ मीन गर्ल एट ऑल सो इट वॉज अ न्यू एक्सपीरियंस आई एक्चुअली लाइक दैट पावर विच आई डिड नॉट हैव इन स्कूल और यूनिवर्सिटी सो मेरे लिए नया एक्सपीरियंस था हाँ यार मैं अभी भी कॉलेज में हूँ तो अभी भी कह रहा हूँ मेमोरीज बनेंगी बट ये जो एबैक की लोकेशन थी काफ़ी मतलब अच्छी थी तो वो मेमोरीज अलग ही हैं मतलब डिफरेंट है तो लास्ट डे पे मैं रोया भी था मतलब क्योंकि अटैचमेंट जो हो गई थी एबैक के साथ वो काफ़ी मतलब ज़्यादा थी जो कंट्रोल नहीं हुआ It was damn cute how he cried. Okay, on the way back, everyone was feeling so emotional because that was the last time actually going from the university to the hotel. So everyone was like really emotional and this. But this guy saw tears in his eyes, and everyone was like, I'm like, look at him. This guy's crying. This guy's crying. And then you know what we did? We're like, Harry, go and sit on Goldie's lap. He actually, Goldie's the sweetest guy ever. You know, he actually is like, okay, Harry, come sit on my lap. And I actually have a photo that. Harry sitting on Goldie's lap and you're like patting him like it's okay Harry it's fine actually jab aapko pehle se pata hota hai na ki kal se hum nahi dekh payenge is aur abhi ye last hai jo to we were there for 60 days so it's 2 months actually sab saathon ke saath everyone sab barabar I think everyone is very very like we've all become like siblings to be honest I've become like siblings to everyone. Yeah. I don't know. So much in it, just like you help us. Yeah. You'll be able to watch Rejects on the 25th of July, which is tomorrow. Day after. And only on Z5. तो देखना बहुत अच्छा है सबने hard work किया है काफी पूरी team ने मेहनत की है जाइए जरूर देखना आपको पसंद आएगा सबके characters different हैं That's it. And Thank you'll be you. able to relate to every single character, so it's absolutely lovely. Sabne apna kaam acche se kiya. Yeah. Thank you so much. Thank you so much. Thank Take you. care. Thank you. हिंदी में बात करेंगे इंग्लिश में हिंदी में रिजेक्ट्स एक बहुत ही यंग शो है और मैं ये चाहता था कि एक काफ़ी टाइम से एक यूथ बेस्ड यंग एंड रेस्टलेस शो नहीं आया था जो कि ये दर्शाए कि किस तरह से ये यंग पीढ़ी जो है एकदम बदल चुकी है इनके जो सही और गलत के जो तात्पर्य है जो इनके जो लिमिट्स हैं ये चेंज हो चुके हैं और काफ़ी जिस तरह से इन्हें दर्शाया जा रहा था बहुत ही गलत था और ऐसे दिखा रहा था कि सिर्फ इर्रेस्पॉन्सिबल है या सिर्फ बिगड़े हुए हैं या इनकी तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है तो मैं ये चाह रहा था कि दो चार चीज़ें कहूँ इसमें कि इस पहली चीज़ तो ये थी कि मैं चाह रहा था कि हमारे जो इंडियन किड्स आ दे आर नाउ ग्लोबल किड्स यू नो आज का जो हिंदुस्तानी बच्चा है वो किसी भी देश से कम नहीं है और मेरा ये कहने का ये मतलब नहीं है कि सिर्फ वड़ी से नॉट ओनली इन द वे ऑफ प्रेजेंटेशन बट इन द वे ऑफ थिंकिंग ऑल्सो यू नो तो इसलिए मैंने जो किया है कि ये शो जो है मैंने एक इंटरनेशनल स्कूल में सेट किया जो कि सिंगापुर में है और वहाँ पे मतलब अलग अलग देश के बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए और उनमें से जो है ये 7 बच्चे जो है हिंदुस्तान से आते हैं पढ़ने के लिए और ये दिखा रहा हूँ मैं कि क्यों ना हम हमारी जो कहानियाँ हैं वो इस लिमिट तक भी जा सकती हैं यू नो और हम हमेशा देखते हैं कि सिर्फ अमेरिकन शोज देखते हैं उसमें अमेरिकी बच्चे होते हैं उनके ऊपर कहानी होती है या कोरियन बच्चे हैं उन पर कहानी होती है या चाइनीज़ होते हैं या यूरोपियन होते हैं तो वी सेड वाई नॉट इंडियन यार यू नो वी आर एज गुड एज एनीबडी एल्स यू नो एंड वी शुड प्लेस दिस किड्स इन एन इंटरनेशनल फोरम एंड शो दैट देयर इशूज़ एंड देयर बिलीव्स आर एट पार विद द वर्ल्ड यू नो सो बट ये सब चीज़ें सिर्फ अगर मैं इस तरह से कहूँ
तो उसमें मज़ा नहीं आता है, साथ साथ में लोगों का मनोरंजन भी होना चाहिए। तो मेरा बड़ा दिल था कि स्नेहा के साथ काम करूं और एक म्यूज़िकल बनाऊं, बहुत सालों से, कुछ मुझे लगता है 8-10 सालों से हम लोग कोशिश कर रहे थे कि कुछ करे साथ में। तो जब मनोरंजन के लिए जब ये कहानी मैं बना रहा था और जब कैरेक्टर बन चुके थे, तो मैं बहुत क्लियर था कि मुझे एक म्यूज़िकल थ्रिलर बनाना है और एक म्यूज़िकल थ्रिलर जो एक कैंपस पे सेट हो। बहुत कम ऐसे सीरीज़ या कहानियाँ बनती हैं। तो द फर्स्ट एक्सटर्नल टेक्नीशियन दैट एक्चुअली गॉट इन टच विद वाज स्नेहा, यू नो, और बिफोर आई इवन रोट द एपिसोड आई नरेटेड हर द कैरेक्टर्स, यू नो, एंड आई वाज सो हैप्पी बिकॉज शी वाज ए विलिंग टू वर्क एंड बी विलिंग टू वर्क विद मी। So I was really excited, and I think obviously she was also extremely excited. That's why she did it, and we started building the music actually from the characters itself. We remember we met at a cafe. Mm-hmm. I didn't have a story. I just had characters, mm-hmm. and I had un characters ki kahani thi mere paas, you know. To main un characters ki kahani batata gaya hai na. और क्या कैरेक्टर किस तरह से बैंड में आता है, क्यों आता है, और क्या ऐड करता है बैंड में, कि कोई लिरिसिस्ट है तो कोई वायलिन प्लेयर है तो कोई सिंगर है तो कोई कोरियोग्राफर है, कोई मैनेजर है, कोई डीजे है। तो ये सब एक नई दुनिया सी बनाई और एक इंटरनेशनल फोरम में बनाई, जो कि आई थिंक कभी कभी क्या होता है कि ऐसी कहानियाँ जो है एक कम्प्लीटली एक अनबिलीवेबल वर्ल्ड में सेट हो जाती हैं, यू नो, और कभी कभी ऐसा होता है कि एकदम ही मतलब ज़्यादा ही रियलिस्टिक हो जाती है। तो मैं चाहता था कि यू नो इसे रियल रखते हुए इसे एक एस्पिरेशनल क्वालिटी भी दें। दैट इज़ वाई वी देन सेट इट इन अ वर्ल्ड विच इज़ बिलीवेबल बट इट इज़ नॉट ईजीली एक्सेसिबल, यू नो। You wanna answer that? Actually, I have to say, पहले कई सालों पहले when I had met Goldie, तभी एक दो बार ऐसे projects आए थे इनके production की तरफ से, लेकिन he was not directing it. So I was like, तो anyway, but this one he was directing. So then तो मुझे लगा कि अभी तो असली इंटरेक्शन होगा ना म्यूज़िक वाला, एंड आई नो ही हैज़ अ ग्रेट सेंस ऑफ म्यूज़िक, उनकी लेगेसी है, और एंड आई नो दैट ही लाइक्स माय म्यूज़िक। एक वो होता ना लाइक यू अंडरस्टैंड दैट सामने वाला लाइक्स योर म्यूज़िक, सो एक्चुअली कंपोजिंग फॉर द सॉन्ग्स वाज एक्चुअली द बेस्ट पार्ट, क्योंकि और वो जल्दी जल्दी तो नहीं कहूँगी लेकिन काफ़ी स्मूथली हो पाया, बिकॉज आई वुड ऑल्सो लाइक the tune which I would make and only then play it to him, and thankfully he would mostly like it. Oh, yeah. And so I mean, so yeah, I was not trying to just chipka or something is all I know. Sometimes I do, mm-hmm. advertising and all that, but yahan pe thoda sa zyada heart to heart interaction tha, and mm-hmm. I think that's what I was also missing for a while, mm-hmm. so I got that. इसी कारण से, बिकॉज आई थिंक इट्स एन आर्टिस्टिक अर्ज ऑल्सो टू वर्क फॉर समबडी हु लाइक्स योर वर्क। तो मुझे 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 पता है कि इफ आई एम टेलिंग हिम सम ट्यून ही इज लिसनिंग। ऑल्सो शी इज अ ग्रेट रोमांटिक एट हार्ट, और इन्होंने आज तक कभी रोमांटिक गाने बनाए नहीं थे, और इस शो में पूरी भड़ास पूरी कर दी इन्होंने, और कितने 3 या 4 रोमांटिक बैलेड्स हैं इसमें, और क्यूट सॉन्ग्स हैं, हाई स्कूल सॉन्ग्स हैं, जो कि उन्हें सुन के आपके चेहरे पे मुस्कुराहट आ जाएगी। तो जनरली वी डोंट एसोसिएट्स नेहा विद दैट काइंड ऑफ म्यूजिक, बट आई वाज 100% 200% कॉन्फिडेंट दैट शी हैज़ दैट इनसाइडर एंड शी इज़ डन अ वंडरफुल जॉब, फैंटास्टिक जॉब। इनफैक्ट द रोमांटिक सॉन्ग्स आर माय फेवरेट इन दिस एल्बम। सॉन्ग्स वगैरह पे मैंने तो सिचुएशंस बताई इन्हों इन्हें और कैरेक्टर्स बताएं, बाकी सब काम तो इन्होंने किया। इन्होंने सिर्फ मुझे ट्यून्स सुनाई और मैंने सिर्फ बताया कि मुझे पसंद है या नहीं पसंद है, और अगर नहीं भी पसंद है तो भी इन्होंने बोला नहीं तुम फिर से सुनो, रात में सुन के वापस आना, कल आना, कल अच्छा लगेगा। और वो समटाइम्स इवन दैट वर्क्स, यू नो, बिकॉज यू हियर इट इंस्टिंक्टिवली
बिकॉज हर म्यूजिक इज सो ओरिजिनल ना, तो जब पहली बार सुनते हो तो ऐसे सुना सुनाया नहीं लगता है ना, तो आप इमीडिएटली उसको जज नहीं कर पाते. तो एक रात गुजरनी चाहिए, ओवरनाइट यू शुड स्लीप ओवर इट, अगले दिन फिर से सुनना चाहिए, फिर आपको पता लगता है. मतलब ऐसे ट्यून को तकिए के नीचे रख के सोना चाहिए. हाँ बिल्कुल, स्लीप ओवर इट. बट पुनीत शर्मा हु इज आल्सो द लिरिसिस्ट, ही वाज आल्सो प्रीटी लाइक गोल्डी आल्सो लाइक्ड हिम. उन्होंने भी वो क्या, हम लोग सब लोग साथ में बैठ के जब गाने बनाते थे, इनफैक्ट वी यूज टू मिस हिम बिकॉज उनको ही वाज शूटिंग, बट वी ऑल यूज टू सिट टुगेदर. देयर आर टू लीड सिंगर्स, चरण एंड प्रतिका, एंड देन देयर इज म्यूजिक प्रोड्यूसर, मेरा जो टीम में था शिजान, अमेजिंग म्यूजिशियन. सो ऑल ऑफ अस यूज टू सिट टुगेदर एंड वी वर लाइक दीज ऑल द कैरेक्टर्स, वी वर एक्चुअली मेकिंग म्यूजिक ऐसे एक दूसरे पे आइडियाज पे फेंक के, यू नो. सो या, सो पुनीत आल्सो इज अ इज ही इज क्वाइट इंटरेस्टिंग in his words. But she is very fast at composing, you know, because only for you. No, believe me. Because you know, I two songs in front of me she has composed sitting in my house. Which okay. You were not allowing us to make. You were like, nee, nee, pehle sun lo sara brief. And you're like, no. So there's a song called Dopamine, you know, where I had a situation where I wanted to start off the musical journey of the band, but it was not a band song. It was a montage song. It was a background song, but she came up with this word Dopamine. You know, which is actually good enzymes in your brain, you know, hormones. How she used that word, you know, and dope comes from dopamine, so actually it's not a bad word, you know. And we've just, you know, us word ko galat tarike se log use karte, but actually it's not a wrong word. And that's exactly what this show is about also, you know, that it's how you're looking at things, you know. It's how you're looking at rejection. Or then the other song, Kya Gaye, there was a romantic song where Arav and Kiara are supposed to, jam for a song. And we did what Kishore Kumar days mein jo hota tha na, jab acha to main chalta hu. So she said, Kya Gaye Hum. And that became the lyrics of the song. Okay. And I made that into the dialogue also. You know, I corrected the dialogue also on set, by the way, as a lead into the song. And her lyricist was there, Puneet was there. Puneet's synergy with me also is right now. Jo tum gaaye, wo dohraaye. Wo dohraaye. And that became a song. Mm-hmm. And that's actually one of the best songs in the album, you know. Love Duets in the album. So how a conversation becomes lyrics, then became a tune in front of my eyes, you know. And that is still there in the album. Mm-hmm. And I put it in the dialogue also. So this kind of synergy and this kind of organic growth, no, very bahut hi rare hai. Matlab agar aap dhoondoge to nahi milega, apne aap hi ho jana chahiye. Okay, Sneha, the excitement for working with him, was it worth, kaisa laga? Yeah, absolutely. Wohi maine kaha na ki ek ease bhi hai ek tarah se. You can tell him ki aapne aap zyada suno, please then get back to me. So there's just a lot of chill in Goldie, which emanates. He's pretty chill and he still puts across the point of feedback correctly, also the brief, and just, I don't know, he's just a teddy bear. Sorry. To work with, I mean, he's just really like chill, like, you know, he makes you easy. You all agree, right? He's a teddy bear. Yes. You know, it's like being called that. But yeah, he's pretty easy to talk to. How difficult it was for you to jab baat hai cast ki, deciding the cast, kitna difficult? Well, difficult in the sense that I was very clear that I wanted newcomers for the show. Okay. You know, I didn't want maine chahta tha ki koi aisa already established artist loom hai jiska apna khud ka ek personality, apne khud ka ek baggage hai jo leke aaye character mein. Because hamare characters itne strong aur itni cutting edge hai. तो मैं चाह रहा था कि अगर एक नया एक्टर इसे या एक्ट्रेस इसे स्क्रीन पे लेके आए तो वो जो कैरेक्टर है वो उसकी पर्सनालिटी बन जाती है. तो वी वेंट थ्रू अ वेरी सिंपल कास्टिंग कॉल, यू नो, एंड ऑल ऑफ देम हैव कम थ्रू, यू नो, द सिंपल ऑडिशंस. यू नो, वी हैड अ फैंटास्टिक कास्टिंग डायरेक्टर कॉल्ड प्रियता एंड शी हैज डन अ ग्रेट जॉब.
I actually didn't see too many options, or maybe my casting director saw a lot of options and I saw just a few. And some of them came for some other roles, but we then retested them for these roles that they're doing just now. So it was a very quick idea to take newcomers, but finding the newcomers took a certain amount of time, like it should take. Then doing readings with them, doing rehearsals for basketball, fencing, some DJ lessons, some violin, some because there's so much dancing. They did a lot of dancing also. Cheerleading, so there's a lot of, because एक पूरा campus दिखा रहे तो उस campus में क्या क्या चीज़ें होती हैं वो पूरा का पूरा इन्होंने किया है और दो तीन महीने की पूरी rehearsal की है इन सब ने, तो तब जाके हम shoot कर पाए और उसे जल्दी shoot कर पाए. सी रिस्की सिर्फ दो रीजंस की वजह से हो सकता है. एक ये है कि आपको ये जो अपनी स्टोरी है इसे बनाने के लिए पैसे नहीं मिलेंगे, और दूसरी बात है कि कोई देखेगा नहीं. अब ये जब ये दोनों चीज़ें कवर हो जाती हैं तो पैसे लगाने वाले Z5 थे और उनका सब्सक्रिप्शन बेस बड़ा है और उनका प्रमोशन और मार्केटिंग बहुत ही बेहतरीन है. तब ये जब ये दोनों चीज़ें कवर होगी और वो भी चाहते थे कि न्यू कमर्स लॉन्च करें, तो फिर रिस्की तो रहा नहीं. बाकी रहा ये कि अब इनसे एक्ट कराना है, तो वो तो काम है सबको, मतलब दैट्स पार्ट ऑफ माय जॉब, राइट? सो दैट इज जस्ट सिंपल, दैट्स जस्ट डूइंग योर जॉब, दैट्स इट. रीमेक से काफ़ी मिलता जुलता है लेकिन काफ़ी अलग भी है, बिकॉज उसमें भी बैंड था, उसमें भी अमीर बच्चे थे, इसमें भी है, बट एक कम्प्लीटली नया जनरेशन है ये. इनकी बिलीफ सिस्टम कम्प्लीटली अलग है, यू नो. और सिर्फ जैसे मैंने कहा था, सिर्फ इंडियन कहानी नहीं है, ये एक इंटरनेशनल कहानी है. ये जो सब चीज़ें जो ये बच्चे महसूस कर रहे हैं, ये यू नो दुनिया का कोई भी बच्चा महसूस करेगा, सिर्फ इंडियन बच्चे नहीं महसूस करेंगे. तो उस तरह से इट्स लार्जर, बेटर. Remix had Pritham's music, this has Sneha's music, so there's a big difference in the two. I would say student of the year should be compared to Remix. That Rejects, came first. No? Oh, no, okay. That came first, then student of the year, and now this is coming. No, it's very different, you know. Karan has a different sensibility, his music is different, my music is different, his way of executing is very different, his characters are very different. My characters are far more edgier and darker, so it's a complete thing. Yes, it's the same genre, so comparisons to honge, you know, whether it is student of the year or Riverdale or 13 Reasons Why or Elite. तो ये सब कैंपस की स्टोरीज है, तो कैंपस की स्टोरीज है तो और यू नो दैट सेक्स एजुकेशन, ये सारी सक्सेसफुल शोज़ हैं और सक्सेसफुल मूवीज़ हैं, तो कंपैरिजन तो होगा बिकॉज जॉनर वही है ना. अभी आप एक एक्शन फिल्म बनाओगे तो यू नो पीपल विल कंपेयर, अरे ये मिशन इम्पॉसिबल की तरह है क्या, यू नो. तो उस तरह से कंपैरिजन तो होगी, आई एम नॉट सेइंग नो, एंड इट्स मे बी अ गुड कंपैरिजन ऑल्सो, यू नो. ये रिजेक्ट इसलिए है क्योंकि मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब आप रिजेक्टेड हो जाते हो तब आपकी कहानी ख़त्म नहीं होती, वहाँ से आपकी कहानी शुरू होती है. तो ये सब जो कैरेक्टर्स हैं, ये दे गो थ्रू सम सॉर्ट ऑफ रिजेक्शन इन देयर लाइफ एंड देयर स्टोरी स्टार्ट फ्रॉम देयर. तो आई वॉन्ट ऑल द किड्स टू ऑल्सो बिलीव दैट, यू नो, सारे जो यंग लोग जो देख रहे हैं, कि आप जितना जल्दी रिजेक्शन फेस करोगे उतना अच्छा है आपके लिए, ताकि आप उससे उसके बियॉन्ड जा सको और वहाँ से आपकी कहानी शुरू होती है. That is why it's called reject. तो बात करें कि rejection की, बहुत लोग rejection में के कुछ गलत कदम उठाते हैं. Exactly. शायद इसकी inspiration है ये, जो कि गलत ना inspiration है कि जो गलत कुछ ना करे, अपनी life start करे. देखिए, गलत जिसको करना है और गलत क्या है और क्या नहीं है, वो सब बहुत ही मतलब thin line है और बहुत ही मतलब you know intertwined है. But इस तरह से कुछ कहना नहीं चाह रहा हूँ मैं कि गलत ना करो, ये नहीं करो, वो नहीं करो, बिकॉज काफ़ी सारे कैरेक्टर्स हैं जो गलत चीज़ें भी करते हैं. लेकिन अगर आप जो सोसाइटी वाइज गलत है, यू नो, जो हमने जो यू नो पैरामीटर्स बनाए हैं सोसाइटी में, उसके दायरे के अंदर वो चीज़ गलत है, और उसका जो है उनको यू नो इफ़ेक्ट भी होता है, यू नो,
सो आई एम नॉट दैट काइंड ऑफ गाय हु विल एवर से दैट ये चीज़ सही है, ये चीज़ गलत है. यू नो, अगर आप में इफ यू हैव बॉल्स यू गो अहेड एंड डू इट, यू नो, बट देन दिस इज सोसाइटी एंड दैट्स हाउ इट्स गोइंग टू रिएक्ट. सो यू गॉट टू बी देन हैव द बॉल्स टू फेस इट ऑल्सो. दैट्स माई फिलोसफी इन लाइफ. सो दैट्स हाउ माई कैरेक्टर्स विल बिहेव. बहुत सारी मस्ती है, बहुत सारा रोमांस है, बहुत सारा थ्रिल भी है. किस तरह का, मतलब जिस तरह से कुछ अच्छे, बता दीजिए. एक्चुअली आपको शो देखना चाहिए बिकॉज ये हर हफ्ते दो दो एपिसोड आएंगे और कहानी खुलती जाती है बिकॉज ये एक दो टाइमलाइन पे चल रही है कहानी. और दोनों टाइमलाइन में एक पास्ट है और एक 8 महीने पहले की कहानी है. और उसमें जो है सारे कैरेक्टर्स में डिफरेंस आता है. शूटिंग स्टाइल में डिफरेंस है, म्यूजिक में डिफरेंस है, यू नो, बैकग्राउंड स्कोर में डिफरेंस है. सो दैट्स अ वेरी एक्साइटिंग एस्पेक्ट ऑफ द शो ऑफ हाउ वी आर रनिंग टू टाइमलाइंस, पैरेलल टाइमलाइंस कंटिन्यूसली ऑल थ्रू 10 एपिसोड्स एंड हाउ स्लोली इट बिकम्स वन टाइमलाइन टुवर्ड्स द लास्ट 2 एपिसोड्स. रोमांस जो है एक मतलब दो तीन किस्म के रोमांस है इसमें. एक क्विंटेसेंशियल हीरो हीरोइन का रोमांस जो होता है आरव और कियारा के बीच में है, विच स्टार्ट्स विद हेट्स एंड एंड्स अप विद लव, बट दे नेवर एंड अप डेटिंग इन द एंटायर सीरीज. दे नेवर एंड अप डेटिंग, यू नो. ओप्स, आई थिंक आई हैव गिवन अवे समथिंग, बट दैट्स कम्प्लीटली अनरिक्वेटेड, यू नो, ऑल थ्रू द सीरीज. They don't win, they don't date throughout, you know. Maybe season 2 they might. But there's also very interesting love triangle between Maddie, Sehmat and Misha, where there's not only confusion about one character's sexuality, but the other characters growing up from a boy to a man, to a young girl who is pure-hearted but feels that she's being taken for a ride, you know, towards the end of the series. So there's a lot of intertwining of relationships in that, you know. And of course there's a romance between Arav and Anusha, which is Kubra's character. So there is a counselor and student romance as well in the show. Okay, Sneha, agar aapki baat ki jaye to aapne abhi tak jitne bhi music diye logon ne bahut zyada pasand kiye hain, you know. So what inspires you इस तरीके के म्यूजिक देने के लिए? और खासतौर से अभी जैसे कि गोल्डी सर ने कहा कि अभी जो रोमांटिक सॉन्ग्स आपने दिए हैं ये फर्स्ट टाइम होगा, तो व्हाट इंस्पायर्स यू? आई थिंक व्हाट आई एम गोइंग थ्रू इन लाइफ इंस्पायर्स मी. सो रिसेंटली आई वाज अ लॉट इन लव, सो रोमांटिक सॉन्ग्स. मैरिज हैज चेंज्ड हर, थैंक्स कन्नू. मतलब इनिशियली आई वाज इन दैट होल कह के लूँगा टाइप स्पेस, यू नो. पर अभी ये टीनेजर सॉन्ग्स बनाने में भी इंटरेस्टिंग. ओके, सो लास्टली क्या कहना चाहेंगे ऑडियंस से रिजेक्ट्स कब देखने मिलने वाली है? सो रिजेक्ट विल बी आउट ऑन 25th एंड फ्रॉम देयर ऑन एवरी थर्सडे 2 एपिसोड्स विल बी आउट एवरी वीक. प्लीज वॉच इट एंड इट्स द फर्स्ट टाइम यू गोइंग टू सी अ सीरीज व्हिच इज कम्प्लीटली म्यूजिकल एंड बेस्ड ऑन थ्रिल. And lot of energy, lot of excitement, and watch it. I highly recommend listening to the entire album before only, so that you get into the series even more, because wo sare gaane kafi intertwined hai. Yeah, situation. Aur pyar se banaya. Thank you so much. Thank you. Thank you. Who's Pania? Huh? हेलो गाइस. हेलो. सबसे पहले तो बता दें कितना डिफिकल्ट हुआ इस रोल को अपने नाम करना. हु वांट्स टू स्टार्ट विद दैट? यू गो अहेड. लुक कैमरा. एक्चुअली जब स्क्रिप्ट पढ़ी थी तो ऐसे लगा था कि सो मेरा कैरेक्टर है सहमत का कैरेक्टर जो इस ग्रुप की लिरिसिस्ट है, तो उसके बहुत लेयर्स है. तो जब स्क्रिप्ट पढ़ रही थी तो ऐसे लगा ये भी है, ये भी है, ये भी एक्सप्लोर करना है. तो ऐसे लगा था कि मुश्किल होगा, बट फॉर श्योर मज़ा आने वाला है, ये पता था. बट गोल्डी मेड इट वेरी इजी, तो मुझे कुछ ज़्यादा करना नहीं पड़ा. ही हैड अ वेरी क्लियर विजन कि सहमत कैसे फ्लो होनी चाहिए, क्या है उसकी लाइफ. तो ऑन सेट मुझे कोई मुश्किल नहीं हुई एंड इट वाज वेरी स्मूथ. सो या सो
माय कैरेक्टर दैट आई एम प्लेइंग इज मैडी. और मैडी का कैरेक्टर स्टार्टिंग में व्हेन आई ऑडिशन फॉर इट, तो ऑडिशन के बाद ही ऐसा था कि आई रियली वांट टू डू इट, बिकॉज जो मैडी का कैरेक्टर था उससे बहुत ज़्यादा रिलेट कर पा रहा था. एंड बिकॉज द कैरेक्टर ही इज इनटू म्यूजिक, ही लव्स म्यूजिक, ही इज इनटू स्पोर्ट्स, एंड दैट्स व्हाट आई एम लाइक मोस्ट ऑफ द टाइम. आई एम इनटू म्यूजिक एंड आई हैव प्लेड स्पोर्ट्स अ लॉट इन स्कूल, एंड सो आई रियली वांटेड टू डू दिस. और जब फाइनल हुआ तो वी स्टार्टेड विद वर्कशॉप्स, बास्केटबॉल, बिकॉज बास्केटबॉल नहीं खेला था मैंने, सो वर्कशॉप स्टार्ट हुए. एंड देन या इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस टू वर्क विद गोल्डी सर एंड दिस फैबुलस टीम, एंड या दैट्स इट. हाई, आई एम प्लेइंग द कैरेक्टर ऑफ मिशा. So yeah, during auditions, we gave multiple auditions for different characters. But then, I landed up getting Misha's character. Misha is a very cute, bubbly girl who's very vibrant and up for fashion. She wants to become a cheerleader. And she wants to be the Miss Popular of the school. She is into dancing and उसको डांस करना बहुत पसंद है. तो बैंड में जितने भी मेंबर्स हैं सबका एक एक कोई ना कोई एस्पेक्ट है, कि कोई सिंगर है, कोई लिरिसिस्ट है. तो मिशा कोरियोग्राफी करती है वो बैंड के लिए, जो बैंड परफॉर्म करता है उसके डांस कोरियोग्राफी करती है. सो या दैट्स अबाउट मिशा. ओके, सो टॉकिंग अबाउट योर कैरेक्टर, ये तो बता दिया, लेकिन कितने रियल लाइफ से रिलेट कर पाए हो ना अपने कैरेक्टर को आप? सो एज आई सेड, ऑडिशन हमने दो कैरेक्टर्स के लिए दिए थे, तो मैं पर्सनली बहुत मिशा से रिलेट करती थी, इसलिए मिशा और मेरे में सिमिलैरिटीज़ ज़्यादा नहीं है बट थोड़े हैं. तो हाँ, सो मिशा से जैसे मिशा को डांस करना पसंद है, मुझे भी डांस करना बहुत पसंद है. तो और मिशा इज़ ऑलवेज अप फॉर फैशन, मैं भी फैशन के रिलेटेड बहुत ज़्यादा एंथू हूँ कि अरे ये करना है, वो करना है, ये अभी फैशन में है. So yeah, that's the only reason why I used to more connect to Misha. Madika, as I told you, था सब कुछ जो मैं करता हूँ, जो पसंद है मेरे को वो सब करता था. और ऑडिशन के बाद ही मेरे को और भी ज़्यादा था कि नहीं यार ये करना है, ये होनी चाहिए, ये फाइनल होना चाहिए. इवन व्हेन आई वेंट फॉर द सेकंड राउंड, बिकॉज फर्स्ट ऑडिशन के बाद आई वर नॉट श्योर, तो आई वेंट फॉर द सेकंड राउंड, आई हैड टू वेयर द जर्सी एंड ऑल. सो इवन व्हेन आई वॉज गोइंग फॉर दैट वन, तो मेरे को था कि यार नहीं ये वाला तो प्रॉपर होना चाहिए, बिकॉज and like I always wanted to debut, I don't know why, but I wanted to debut with some high school story or youth based something related to this, like something what we just did. Aur exactly wahi show tha, usi type ka character tha jo mereko karna tha apne debut ke liye, jo main sochta tha. So it was great ke exact wahi cheez samne aa gayi. Actually mere liye opposite tha. Sehmat is gender fluid. In the show, sometimes she feels like a boy and sometimes she feels like a girl. So, और जो जो चीज़ें स्क्रिप्ट में थी सहमत के बारे में, very intense things, तो जब मैंने पढ़ा, drawing a similarity was actually very difficult, direct similarity. But ये था कि क्योंकि कोई similarity नहीं है, as an actor इसको play करने में बहुत मज़ा आएगा, because आप बहुत नई नई चीज़ें explore करोगे. But like I said, यू नो वो छोटी, हम बड़ी बड़ी सिमिलैरिटीज़ ढूंढने की कोशिश करते हैं एंड वी मिस आउट ऑन द स्मॉल थिंग्स, स्मॉल इमोशंस लाइक हार्ट ब्रेक और लव और फ्रस्ट्रेशन, तो वो आप अपनी लाइफ से बहुत ईजिली पिकअप कर सकते हो. तो गोल्डी वॉज देयर टू डायरेक्ट मी कि ये जेंडर फ्लूइड है, ये पिकअप नहीं करना है सिमिलैरिटी, बट थिंग्स लाइक हार्ट ब्रेक, कब आपका दिल टूटा है, कब आप प्यार में हो या कब आप फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे हो, वो आपको रियल लाइफ से पिकअप करना है. तो फिर वो आसान हो गया पिकअप करना, और बहुत मज़ा आया सहमत का कैरेक्टर प्ले करने में. आई थिंक शी इज़ सो ब्यूटिफुली रिटन, एंड द थिंग दैट स्ट्रक मी द मोस्ट इज इट्स सो डिफिकल्ट टू गेट टू प्ले अ कैरेक्टर हु इज़ सो लेयर्ड एंड सो ब्यूटिफुली रिटन इन टुडेज टाइम्स. तो मुझे तो स्क्रिप्ट पढ़ के सहमत के कैरेक्टर से प्यार हो गया था ना, आई वाज लाइक बहुत मज़ा आएगा इसको करने में, और बहुत मज़ा आया एक्चुअली. थिंग्स दैट आई नेवर इमेजिनड आई विल एंड अप डूइंग, आई गॉट टू डू इट बिकॉज आई वाज प्लेइंग सहमत, सो इट वाज अ लॉट ऑफ फन. सबसे ज्यादा बड़ा मस्ती खोर तो यही पे बैठा हुआ है, ही वाज लाइक
more like the Jaan of the group, like keeping everybody pumped up, and that was Goldie himself too. So actually it's the Punjabis in the house, so Goldie, Ayush, you know, they would keep, you are Punjabi? Yeah, they call me Nakli Punjabi, but okay. Because for 2 months we were living together, so everyone's bond was made. कैरेक्टर में हैरी बहुत ज़्यादा मस्ती को दिखाया है, बट ऐसे इन ऑफ स्क्रीन पार्नो रिद्धि जो रिद्धि बहुत ज़्यादा मस्ती को दिखाई है, तो सबकी मस्तियाँ निकल जाती थी एक बार शूट हो जाता था तो. एंड इट वाज अ गुड थिंग दैट वी वर 7 यंगस्टर्स सिमिलर एज ब्रैकेट्स एंड गोल्डी एट हार्ट इज वेरी यंग, सो इट वाज लाइक अ गुड वाइब. तो बहुत मजा आया. मस्ती को तो हमारे डायरेक्टर ही थे सारे. अगर सेट पे कभी ऐसा भी होता था कि अच्छा बहुत देर से शूट चल रहा है, सब लो हो रहे हैं, उस टाइम पे आते थे अच्छा कैसे करें, वी यूज्ड टू डांस, भंगड़ा कर रहे हैं सेट पे. या सो वी हैव वीडियोस ऑफ मैडी, हैरी एंड गोल्डी डूइंग भंगड़ा इन बिटवीन द शूट, सो वाज या ऑन सम इंग्लिश ट्रैक, सो दैट्स अ पंजाबी थिंग, लाइक वी कैन डू भंगड़ा ऑन एनी म्यूजिक. सो लाइक सो अगर नाइट शूट है सुबह के 3 बजे 5 बजे कहीं से गोल्डी सर की आवाज आएगी, सो व्हाट्स अप, लाइक यू नो ही इज लाइक फुल एनर्जी थ्रू आउट, तो बहुत मजा आया. ओके आई थिंक रिजेक्शन सबको ही फेस करना पड़ता है कभी ना कभी लाइफ में. अगर आपने रिजेक्शन फेस नहीं किया है तो आप ग्रो नहीं करते हो. एंड आई बिलीव दैट मैं उसको पॉजिटिवली लेती हूँ, क्योंकि जब तक मैं मुझे अपना नेगेटिव पॉइंट नहीं पता चलता मैं उसको पॉजिटिविटी में कन्वर्ट नहीं कर सकती. तो रिजेक्शन तो सबको ही डील करना पड़ता है, एंड हमने भी किए एज इन पर्सनल लाइफ एंड इन कैरेक्टर ऑल्सो. एंड आई थिंक स्पेशली द प्रोफेशन दैट वी हैव चूजन, तो रिजेक्शन इज ऑलमोस्ट एवरी डे, इट्स अ पार्ट एंड पार्सल. ऐसा हो ही नहीं सकता दैट यू हैवंट बीन रिजेक्टेड. तो स्पेशली द प्रोफेशन दैट वी हैव सिलेक्टेड, रिजेक्शन इज अ वेरी क्लोज पार्ट ऑफ आर लाइफ. एंड वी ऑब्वियसली अगर आप एक्टिंग या कुछ भी क्रिएटिव करने की सोच रहे हो तो यू हैव टू टेक रिजेक्शन इन अ पॉजिटिव वे, नहीं तो आप इस फील्ड में तो आगे बढ़ ही नहीं पाओगे. या लाइक सेम रिजेक्शन आई गेस इट मेक्स यू स्ट्रॉन्गर. और एक रिजेक्शन के बाद आई गेस और ज़्यादा डीपली उस चीज़ को देखते हो कि अच्छा ये हुआ तो क्यों हुआ, यू एनालाइज इट. इफ लाइक इफ यू रियली यू जस्ट इम्प्रूव, यू इम्प्रूव योर सेल्फ, दैट्स इट. ट्वेंटी को रिलीज़ हो रहा है Z5 पे, प्लीज़ डू वॉच. हम लोग ने बहुत मेहनत की है, बहुत अच्छा म्यूज़िक दिया है स्नेहा ने, सो या इट्स अ प्लस पॉइंट फॉर आर सीरीज़. द म्यूज़िक इज़ रियली रियली नाइस, सो डू वॉच, इट्स कमिंग ऑन 25th ऑन Z5. हमें शूट करने में बहुत मज़ा आया, एंड आई थिंक दैट्स गोना शो इन द शो दैट यू नो वी हैड फन डूइंग इट. तो हमें पूरी उम्मीद है कि आपको देखने में भी मज़ा आएगा, एंड यू आर गोना एक्सपीरियंस all possible emotions in the show. Yeah. Love, hatred, heartbreak, whatever, you name it and it's there. So, 25th July. 25th July. Dance, singing, sab kuch hai isme. It's a whole package. Yes. Yeah. And it has us, so please watch. And we are releasing 2 episodes every week. Yeah. So, 25th July, first 2 episodes are out. And every then week? Every Thursday, 2 episodes. And guys, and we have a total of 10 episodes. Yeah. Yes, and yeah, music, like Sneha has given a great music to this show. Or you have music, sports, like as she said, yeah, love, basketball, hate, fencing, basketball, fencing, different sports, yeah. And something new with fun, fencing. Yeah, it's really gripping, guys. Do watch it. Thank you. Thank you. Thank you.